हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आप लोग का स्वागत है। एक जियो का फ़ोन आया है मेरे पास में LF2403N। इसमें प्रॉब्लम ये है दोस्तों, नेटवर्क तो आ रहा है, नेटवर्क बढ़िया पकड़ रहा है, वोल्टेज वगैरह सब आ रहा है, लेकिन इधर से अगर फ़ोन लगाते हैं दूसरी तरफ तो इधर का आवाज़ कुछ देर बाद पहुंचता है और उधर का भी आवाज़ कुछ देर बाद पहुंचता है। यानी अभी हेलो बोलिए तो उसको कुछ देर के बाद में सुनेगा हेलो, फिर वो बोलेगा, अगला आदमी इधर हमारे पास फ़ोन करता है तो हम सुनेंगे, कुछ देर के बाद सुनाई पड़ता है। बाकी फ़ोन आना और जाने में कोई दिक्कत नहीं है, आने जाने में कोई दिक्कत नहीं है। फ़ोन लग जा रहा है, फ़ोन उधर से आ भी रहा है, प्लस रुक रुक के आवाज़ जा रहा है और रुक रुक के आवाज़ आ रहा है, और कभी जाता है तो कभी नहीं जाता है। तो इसी के बारे में हम बताने जा रहे हैं आप लोग को और काम करके दिखा रहे हैं। तो दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा कल में सेट कर दीजिए। तो चलिए हम अब काम की बातें करते हैं और काम के साथ साथ में बताते भी हैं और काम भी करते हैं। देखिए, मोबाइल ओपन कर रहे हैं हम। इसमें क्या प्रॉब्लम है ये देखिए आप लोग सामने। हम काम करते हैं, उनको किनारे रख लिए। पहले पेस्ट में हल्का हल्का पेस्ट डाल लेंगे, WTR में भी डालेंगे, RFIC में भी डाल देंगे, और जहाँ से WTR में वोल्टेज मिलता है वहाँ भी थोड़ा सा डाल देंगे। और पहले क्या, हल्का इसको गर्म करेंगे और हल्का हल्का से हिलाएंगे, WTR को भी हिलाएंगे, थोड़ा थोड़ा सबको हिला देंगे। नेटवर्क सेक्शन में जितने भी IC है सबको हिलाएंगे। ड्राई शॉट वगैरह हो जाता है तो भी प्रॉब्लम होता है, ऐसा कि रुक रुक के आवाज़ आना है, रुक रुक के आवाज़ आना, प्रॉब्लम होता है। नहीं होगा तो इसको चेंज कर देंगे, RFIC को, नेटवर्क वाला। देखिए तो काम कर रहे हैं इसका, इसको निकाल के दूसरा लगा ही देंगे डायरेक्ट। हेलो सबको, हम लोग उस सबको भी WTR वगैरह को भी हल्का हिट करेंगे और इसको निकाल के दूसरा लगा देंगे। तो आप लोग देखते रहिए, काम कर रहे हैं। देखिए तो निकाल दिए, दूसरा लगा रहे हैं। देखिए प्रॉब्लम है इसी ऐसी से होता है, RFIC है, आवाज़ का आने जाने का यही काम करता है, यही IC। देखो लगा दिए दूसरा, तो ठंडा होने देते हैं। आप लोग देखते रहिए मेरा वीडियो। अच्छा लगा दोस्तों तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबा कल में सेट कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, यही IC को चेंज किए हैं तो बता रहे हैं। पुराना बोर्ड से, जो सामने बोर्ड रखा है यही बोर्ड से निकाले हैं। का बोर्ड है पुराना वाला, उसी से निकाल के लगाए हैं इसमें। देखिए यही IC को चेंज करके लगाए हैं, यहाँ पुराना बोर्ड से निकाल के लगाए हैं। IC को लगाए हैं, आप लोग देखते रहिए। तो इसको चेक करेंगे कि फ़ोन इधर से लगाते हैं तो आवाज़ कुछ भी नहीं करता है, कुछ भी आवाज़ नहीं करता है, ना उधर से आता है तो भी आवाज़ नहीं करता था। रिंग बजता था, फ़ोन आया तो रिंग बजा, लेकिन जब रिसीव करने के बाद में आवाज़ कुछ भी इधर से जाता भी नहीं था, ना उधर से आता भी नहीं था, कुछ भी नहीं। कभी कभार बिल्कुल आ गया तो रुक गया, और गया तो भी रुक गया। देखिए वही मॉडल है, LF2403N है।
तो आप लोग के सामने कहीं कॉल करके दिखाएंगे। आप लोग देखते रहिए मेरा वीडियो को। अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। देखिए मोबाइल ऑन हो रहा है। हो गया। देखिए नेटवर्क भी आ गया, 4G लिख भी आ गया, वोल्टी वगैरह सब आ गया। चलिए कहीं नंबर डायल करके चेक करते हैं और आप लोग को सुनाते हैं बात सही से हो रहा है या नहीं हो रहा है। आप लोग सामने सुनिए। भाई किसी का नंबर तो दिखाएंगे नहीं। खैर चलिए बात करके दिखाते हैं आप लोग को। पहले कुछ भी आवाज़ नहीं आता था, अभी तो डायल करने में थोड़ा आवाज़ भी आ जाता है। देखिए यही ऐसी है। हम लगाते हैं इसमें और सुनाते हैं, आप लोग सुनिए। हेलो, आवाज़ जा रहा है मेरा? हाँ आपका भी आ रहा है। ठीक है ठीक है, वही चेक कर रहे थे, सो रिपेयरिंग किए हैं। ठीक ठीक ठीक। और दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन में दबा कल में सेट कर दीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो जल्दी जल्दी पहुंच जाए। जय हिंद, जय भारत।